अरे यार, मैंने सुना है छींकने से हार्ट 1 सेकंड के लिए रुक जाता है। क्या सच में ऐसा होता है? अरे नहीं, ये एक कॉमन मिथ है। हार्ट रुकता नहीं, बस थोड़ा रिदम चेंज होता है। तो फिर लोग बोलते क्यों हैं ब्लेस यू स्नीज के बाद? वो तो पुरानी सुपरस्टिशन थी। लोग सोचते थे स्नीज में सोल बॉडी से निकाल सकती है, बट साइंस कहता है हार्ट चिल है ब्रो। ओहो, मतलब छींकने से हार्ट स्टॉप नहीं होता। एक और मिथ बस्टेड। Follow at Myth Busting Hub for और भी amazing myths versus facts.